જણ ખાતે વાંસદા ચીખલી ધારાસભ્ય શ્રી આનંદ પટેલ ધૂડી ગ્રામ સભાના અધ્યક્ષ રમેશભાઈ પ્રભુભાઈ ટોકિયા સહિત સામાજિક આગેવાનો એ નરોલીમાં પુષ્કર બારમાં સંજાણના સુરજ ધોડી નામના આદિવાસી સમાજના દીકરાની હત્યા થઈ હતી જેના પરિવારને મળીને સાંત્વના આપી અને આવી પડેલ દુઃખમાં અમે તમારી સાથે છીએ એની વાત કરી અને આવતીકાલે તારીખ અઢાર સાત બે હજાર ચોવીસના દિને સ્વસંદિપભાઈના ન્યાય માટે સંજાણ બંધનું એલાન કરવામાં આવ્યું સાથે પ્રશાસક સાથે વાત કરીને સ્વસંદિપના પરિવારને પચાસ લાખનું વળતર અને એટ્રોસિટી દાખલ કરવા બાર નું લાયસન્સ કાયમ માટે રદ કરવા અને બાર માલિક પર પણ ફરિયાદ કરવામાં અંગેની વાત કરી જ્યાં સ્થાનિક અગ્રણીઓ अशोकભાઈ એડવોકેટ નીतेशભાઈ રાકેશભાઈ રા ફરહાનભાઈ અને મોટી સંખ્યામાં અગ્રણીઓ એ હાજર રહી બે મિનિટ નું મૌન પાળી અને પરિવારની પડખે છીએ ની વાત કરી અને ન્યાય ન મળે ત્યાં સુધી લડત ચાલી રાખીશું એવી વાત કરી હતી आदिवासी नेता आनंद भाई पटेल जी और पूरी हमारी आदिवासी समाज और स्थानीय समाज के जो आगेवान हैं आप उस टीम यहाँ पर आई है आ ये जो गाँधीनगर में जो घटना बनी है वो घटना बहुत ही निंदनीय और बहुत ही दुखद है और इस मामले को लेकर पूरा यहाँ पर आदिवासी समाज के साथ साथ प्रत्येक जो समाज यहाँ जो स्थायी समाज है उस समाज को एक बहुत ही यहाँ पर सोचने की बात आ रही है यहाँ पर चिंतन गहन चिंतन करने की बात हो रही है यहाँ पर क्योंकि दादरा नगर हवेली एक मामले थे यूपी बिहार मुंबई जैसे विस्तार में ऐसे मर्डर के मामले हम सुनते थे लेकिन दादरा नगर हवेली और ये उमरगाम उमरगांव आज वाले विस्तार में औद्योगिक इकाइयों की वजह से एक पिछले दस बारह सालों में एक असामाजिक तत्व प्रकार का एक बहुत बड़ा वर्ग यहाँ पर जो अपने विस्तारों में जो क्रिमिनल क्राइम करके पर यहाँ पर आए हुए हैं यहाँ पर छोटा छोटा नौकरी धंधा करके यहाँ पर स्थायी हुए हैं उन वजह से यहाँ पर क्या है कि आज हम यहाँ पर हमारे विस्तार में दादरा नगर हुई बाहुल आदिवासी विस्तार उम्र गांव बाहुल आदिवासी विस्तार पूरा वलसा जिला आदिवासी विस्तार बावजूद यहाँ पर आदिवासी समाज और तो स्थानीय समाज हमारा सुरक्षित नहीं है तो इसके लिए बहुत ही चिंता के विषय है इस मामलों के लेकर पूरे आदिवासी समाज में ये गुजरात के पूरे जितने बॉर्डर विस्तार है वहाँ पर आदिवासी समाज बहुत ही आक्रोश है और उसी आक्रोश को लेकर आज हमारे आनंद भाई पटेल जी के अगुवाई में यहाँ पर हम परिवार को सांत्वना देने आए हैं परिवार को मिले हैं और परिवार की और समाज की चार मांगे सामने आई है जैसे कभी है कि जो एफ हुआ है एफ होने के हुआ है लेकिन इसमें पता है कि सामने वाली जो जिन्होंने ये हमला किया है वो बिना समाज है रक्पू समाज का बार है तो उनके ऊपर अभी तक एट्रोसिटी लॉन्च नहीं हुआ है हम ये चाहते हैं कि उनके ऊपर एट्रोसिटी लॉन्च हो दूसरी बात एफ आई हुआ है लेकिन एफ आई जो हमला किया है वो लोगों के तो ऊपर एफ हुआ है हम ये कह रहे हैं कि जो मालिक है और ये ऐसी इस बार में कई बार ऐसी घटनाएं हुई ऐसा भी हमारे पास रिपोर्ट है तो बार के मालिक एफ आई दर्ज हो तीसरी बात सामने आई है कि यहाँ पर जो हम परिवार को मिले हम बहन को मिले यहाँ पर उनके दो बच्चे हैं यहाँ पर एक ढाई तीन साल का बच्चा है और दस साल के बच्चे हैं उनके भविष्य के सिक्योर करने के लिए यहाँ पर पचास लाख के मुआवजे की हम बात यहाँ पर कर रहे हैं और साथ ही ये पिछले दस बारह सालों में जितने भी यहाँ पर दादरा नगर हवेली विस्तार में और यहाँ के प्रशासन को हम यहाँ पर गएगी जो दस बारह सालों में जितने भी जो बाहर से लोग आए हैं उनका आइडेंटिटी